السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي ملك الواحد الغفار والصلاة والسلام على محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله واجب الاحترام محترم المقام صاحب مسند عالی مرتبہ حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر سید محمد اشرف صاحب اشرفی الجیلانی مدرسۃ العالی قبلہ محترم المکرم حکیم سید اشرف صاحب مدرسۃ العالی حضرت مولانا محمد اعراف اشرف صاحب حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اسلم نعیمی صاحب حضرت علامہ مولانا شریف سعید صاحب مقدوم محترم جناب محبوب اشرف صاحب اشرفی جیلانی و دیگر حاضرین عالی مرتبہ اللہ رب العزت جل جلالہ وعم نوالہ وعظم شانہ کا یہ بے پناہ فضل و کرم اور احسان عظیم کہ اس نے ہمیں سال ہر سال کی طرح اس سال بھی حضرت قطب الاختاب محبوب یزدانی قطب الکبریٰ حضرت سید سلطان اشرف جہانگیر سمنانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے اس عرس پاک میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی حضرت قبلہ سید اعراف اشرف صاحب جو تلاوت کلام پاک سے پہلے ہم سب کے قلوب کو راحت پہنچا رہے تھے اور اپنے بڑے ہی پیارے انداز میں صاحب عرس سراپا قدس کے حوالے سے گفتگو فرما رہے تھے انہوں نے تواضع اور انکساری کی وجہ سے یہ فرمایا کہ میں آپ کا وقت میں نے لیا ضائع کیا لیکن یقین کریں کہ اس گھرانے کے جتنے بھی شہزادگان ہیں ان کا اپنا اپنا ایک رنگ ہے اپنی اپنی خوبی ہے اگر یہ چاہیں تو تمام شہزادگان مل کر ایسی گفتگو اور ایسی تقریریں کریں کہ آپ یہاں سے جنبش نہ کریں یہ ان کی شفقت ہے یہ ان کی عنایت ہے کہ مجھ جیسے کم علم کو بھی یہ یہاں بلاتے ہیں اور اظہار عزت کے لیے لب کشائی کی اجازت عطا فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان شہزادگان کے مرتبے مزید بلند فرمائے آپ سب جتنے بھی حاضرین ہیں بالکل اپنی توجہ صاحب عرس کی طرف کر لیجئے اور یہ یقین کر لیجئے کہ انشاءاللہ ہم یہاں سے فیضیاب ہو کر جائیں گے عرس کے انعقاد میں صرف بیٹھنے والے سامعین ہی فیضیاب نہیں ہو رہے بلکہ عرس کے انعقاد میں وہ بھی شامل ہیں جو ہماری گاڑیوں کی دیکھ بھال کر رہے ہیں عرس کے انعقاد کا فیض ان کو بھی ملنا ہے اور عرس کے انعقاد کا فیض ان کو بھی ملنا ہے جو آ رہے ہیں اور آنے والے
उलमा का इस्तकबाल कर रहे हैं, खुद एक मर्तबे वाले होकर उलमा इकराम की जूतियां हाथ में लेकर उन जूतियों की हिफाजत कर रहे हैं, दरिया बिछा रहे हैं। ये उर्स का इक़ाद सबके लिए फैज़ो बख्शिश का सबब है, फैज़ो इनायत का सबब है। जो जिस कदर अकीदत और मोहब्बत का इजहार करेगा यकीनन फैज़ याद होगा। ये कोई रस्मी मैजिक नहीं है कि आने वाला आए अपना रोल प्ले करे और जनाब उसके बाद वो चला जाए, नहीं, इसका एक मकसद है, इसका एक मकसद है। और हजरत सैयदना कुतुब अल-अहबाब तारीख सल्तनत मखदूम सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह तआला अलैह की जात वाला सिफात किसी रस्मी तारुफ की मोहताज नहीं है कि हम उनके वाकयात बयान करें और उनकी पहचान कराएं। अरे उनका नाम तो हमारी पहचान बना हुआ है, उनका नाम तो हमारी पहचान बना हुआ है, हम उनकी निस्बत से अशरफी कहलाते हैं। लेकिन ये बात याद रखें कि आजकल और लोगों ने भी अशरफी लगाना शुरू कर दिया है, लेकिन हम वो अशरफ हैं जिसका ताल्लुक मखदूम सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह की निस्बत से है। हम अशरफी समनानी हैं और लोगों ने अशरफी लगा लिया और वो अपनी गुफ्तगू के अंदर सूफिया औलिया इकराम और उनके मजारात के खिलाफ गुफ्तगू करते, आप समझ लें कि ये खरा अशरफी नहीं है, ये समनानी अशरफी नहीं है। तो इसमें भी पहचान पैदा कब होगी? जब आप उलमा के खिताब को, उनकी गुफ्तगू को आप तवज्जो से सुनेंगे। उससे बहुत से लोग कहते हैं कि फला अशरफी जनाब टीवी पर बैठ के कह रहा था, फला अशरफी ये गुस्ताखी कर रहा था, फला अशरफी ऐसे आमियाना अंदाज में किसी अल्लाह के बड़ी का जिक्र कर रहा था। तो हम उनको समझाते हैं, आपके कानून में ये बात आनी चाहिए कि हम वो अशरफी हैं जो समनानी अशरफी हैं, कछौछी अशरफी हैं। अपनी अशरफियत को नुमाया कीजिए और इस कुर्स में आने का फैज ये भी देखा जाइए कि जो अपने नाम के साथ अशरफी नहीं लगाता वो अशरफी लिखे, अपने नाम के साथ अशरफी लगाए। तो मखदूम पाक की जात किसी रकमी तारुफ की मोहताज नहीं है। हां, हमें उनसे फैज लेने के लिए उनकी उनके नामे नामी और उनके जिक्र से मुस्तफीद होने के लिए ये शहजादगान आदि मर्तबत इस महफिल को सजाते हैं ताकि हम सब फैजयाब हो जाएं। अच्छा, ये फैजयाब हो जाना ये क्या बात लगा रखी आपने कि फैजयाब होना फैजयाब होना? अभी वो अल्लाह के बंदे थे, उनके जिक्र से फैजयाब होना, नमाज पढ़ो, रोजा रखो, तस्बीहात पढ़ो अल्लाह के नाम पे, इससे फैजयाब हो गए? इससे फैजयाब होना किसी अल्लाह के बंदे के नाम लेके फैजयाब होना? अजीजाने गिरामी, हमें किसी बात का जवाब नहीं देना, लेकिन आपके दिल में यकीन कामिल पैदा करने के लिए उलमा इकराम इन बातों का जिक्र करते हैं। मैं तो एक अदना बहुत हकीर सा तालिब इल्म हूं, लेकिन मुहक्किकीन के अक़वाल हुजूर की अहादीस शरीफा और कुरान पाक की मुतअद्दिद आयात से ये बात साबित है कि अल्लाह वालों की महफिल, अल्लाह वालों की जात, अल्लाह वालों का जिक्र फैज़ो बख्शिश का सबब बन जाता है। मसलन अरब के एक मुहक्किक ने फरमाया कि अला जिक्र औलिया अल्लाह तनज़्ज़ुलुर रहमा, जहां अल्लाह के वलियों का जिक्र होता है वहां रहमतों का नज़ूल होता है। ये कौल है। आई हदीस शरीफ सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, आप फरमाते हैं ज़िक्रुल अंबिया इबादतुन और ज़िक्रुस सुलहा कफारतुन। फरमाया ज़िक्रे औलिया अल्लाह से इबादत होती है और ज़िक्रे औलिया अल्लाह से गुनाहों की मग़फ़रत हो जाती है। बात समझ आ रही है आपके? औलिया अल्लाह सुभान अल्लाह,
और अंबिया के जिक्र से इबादत होती है और औलिया अल्लाह के जिक्र से गुनाहों की मग़फ़रत होती है। जिक्र अंबिया इबादत और जिक्र सुरहा कफारत। हुजूर की एक हदीस और सुनाकर इख्तिताम की तरफ आता हूं। सरकार दो आलम का इरशाद अबू दाऊद शरीफ की हदीस, आप फरमाया कि कयामत की हौलनाकियों में नफ्स नफ्सी के आलम में सब परेशान होंगे, लेकिन जहां बेशुमार लोग खौफज़दा होंगे वहां अल्लाह के बंदों का एक गिरोह बिल्कुल बेखौफ होगा। जहां बेशुमार लोग गमज़दा होंगे वहां अल्लाह के बंदों का एक गिरोह बिल्कुल बेगम होगा। और उस नफ्स नफ्सी के आलम में उस खौफनाक मंजर में लोग इनकी बेखौफी और बेगमी पर हैरत ज़दा होंगे। और सरकार यही नहीं बल्कि वो गिरोह ऐसे नूरानी मिंबरों में जलवागर होंगे उन गिरोह के लोग कि उनकी नूरानियत, उनकी ज़ेबाइश, उनकी चमक दमक देखकर अंबिया रश करेंगे। बहुत तवज्जो चाहता हूं आपकी, अपने अकीदे की बातों पर जब निकलेंगे, जब आप तवज्जो सुनेंगे, अपने अकायद पे यकीन जब आएगा आपको, तो सरकार फरमाया कि वो बेखौफ होंगे बेगम होंगे यही नहीं बल्कि वो ऐसे नूरानी मिंबरों पर जलवागर होंगे कि उनकी नूरानियत, उनकी ये अजमत देखकर अंबिया रश करेंगे। सरकार फरमाया वो मेरी उम्मत के औलिया अल्लाह होंगे, वो मेरी उम्मत के औलिया अल्लाह होंगे। हजरत मखदूम सैयद अशरफ जहांगीर सनानी रहमतुल्लाह तआला अलैह की जिंदगी का एक मुख्तसर खाका तो मौलाना सैयद आराफ अशरफ साहब ने पेश कर दिया। ये बात हम सुनकर किसी के इतराज करने पर बड़े खामोश जाते हैं, ये उर्स की महफिल में आप क्यों गए, ये बात समझ में नहीं आती, ये उर्स क्या मकसद क्या है उर्स का। तो मुस्तादिद बार उलमा ने आपको बताया होगा, लेकिन हम सिर्फ रस्मी अंदाज में आते हैं, उन बातों को याद नहीं करते, चमक दमक देखते चले जाते हैं, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कहां चमक हो रही है, कहां क्या क्या चल रहा है। उलमा ने बार बार बताया उर्स हो, तीजा हो, चालीसवां हो, किसी बुजुर्ग का यौम हो, असल मकसद है ईसाले सवाब। बस ये बात अर्ज करके गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं, लेकिन आप तवज्जो समाप्त फरमाएं, असल मकसद क्या है बोलो, ईसाले सवाब। ईसाले सवाब क्या मतलब, अरे भाई जो खुद नमाज पढ़ोगे उसका फैज मिलेगा, दूसरा नमाज पढ़ेगा तुम्हारे उसका फैज मिलेगा आपको, जो खुद कुरान पढ़ोगे उसका फैज मिलेगा, दूसरा कुरान पढ़ेगा उसका फैज आपको मिलेगा। अजीब बात है, अजीब अकीदा तुम्हारा। अज़ीज़ान मोहतरम, अकीदा अहले सुन्नत जिसकी बुनियाद फकाई पर है, जिसकी बुनियाद कुरान और हदीस पर है, हमारे नौजवानों को, हमारी ख्वातीन को ईसाले सवाब के यकीन से मशकूक किया जा रहा है। और यकीन को शक में बदलना ये काम किसका होता है, ये तो आपको पता ही है, कहने की जरूरत ही नहीं है कि शक पैदा कौन करता है, सीने में शक पैदा कौन करता है, मिन शर्रिल वसवा सिल खन्नास। तो ये खन्नास की जो नस्ल चली आ रही है उनका काम है शक पैदा करना कि दूसरे का फैज आपको नहीं पहुंच सकता। बस एक हदीस बयान करके गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक आपने बारहा सुनी होगी, लेकिन सुनी और निकाल दी, नतीजे में तवज्जो नहीं गई। आपने यह हदीस सुनी या नहीं सुनी कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ तशरीफ ले जा रहे हैं, कब्रिस्तान के नजदीक से आप गुजरे, आप चलते चलते रुक गए, आपने सहाबा से फरमाया कि इन दोनों कब्रों पे अजाब हो रहा है,
इन दोनों कब्रों पे अजाब हो रहा है। हुजूर ये जानते हैं कि अजाब हो रहा है। साहबा ने की रसूलल्लाह यही बता दिया इन पे अजाब क्यों हो रहा है। सरकार ने फरमाया कि एक पेशाब की छींटों से नहीं बचता था और दूसरा गीबत करता था। हमने इस हदीस को बारह सुना लेकिन कितना नतीजा हासिल किया, हम गीबत से कितने बच गए, भूटान कराची से हमने अपने आप को कितना महफूज रखा, हमारी तवज्जो उस पर नहीं जाती। खैर आगे सुनिए फिर सरकार ने क्या किया। चाहिए था कि सरकार पर दुआ करते खड़े होकर उसकी मफरत चाहते, नहीं, आपने दरख्त की दो टहनियां तोड़ी और तोड़ने के बाद एक टहनी एक दरख्त पर रख दी, एक टहनी एक दरख्त पर रख दी। साहबा ने अर्ज़ की या रसूलल्लाह इस अमल की हिकमत बता दीजिए। फरमाया कि ये टहनियां अल्लाह का जिक्र कर रही हैं और जब तक ये कब्र पर रहकर अल्लाह का जिक्र करती रहेगी कब्र के मक्की के अजाब में कमी आती रहेगी। सुन लिया आपने, बात खत्म हो गई, नतीजा निकाला। और नतीजा क्या है? वो नतीजा ये है कि टहनी इंसान नहीं है, अशरफुल मखलूक आप नहीं है, वो नबात में से है, इंसान की जिंस नहीं है। अरे अल्लाह के रसूल के फरमान के मुताबिक गैर जिंस एक टहनी जिक्र इलाही करे तो कब्र वाले को फैज मिल सकता है, जब अशरफुल मखलूक करके जवाब पहुंचाए तो फैज क्यों नहीं मिल सकता, फैज क्यों नहीं हो सकता। तो ये ख्याल गलत है कि किसी के पढ़ने से किसी को फैज नहीं मिल सकता। खैर इसकी तफसील बहुत ज्यादा है, मैं आगे नहीं जाऊंगा। आप इतराज करते हैं, अच्छा तो गुनाहगार कब्र वाले गुनाहगार थे, हालांकि यहां और सबक मिलते हैं बहुत से, लेकिन मैं गुफ्तगू खत्म करना चाहता हूं। मुझे ये बताइए, जब एक टहनी के पढ़ने से जिक्र इलाही करने से कब्र वाले के अजाब में कमी आ सकती है, सरकार का फरमान है, रसूलुल्लाह का फरमान है, किसी आम मुल्ला का फरमान नहीं है, तो हमें यकीन होना चाहिए नहीं होना चाहिए? और जब टहनी के पढ़ने का फैज मिल सकता है तो माँ के पढ़ने का फैज बेटे को नहीं पहुंच सकता, बेटे के पढ़ने का फैज माँ को नहीं पहुंच सकता, और आप के पढ़ने का फैज बाप को नहीं पहुंच सकता, मुरीद के पढ़ने का फैज पीर को नहीं पहुंच सकता, पीर की दुआ करने का फैज मुरीद को नहीं पहुंच सकता। बात यकीन की है। अच्छा वो तो गुनाहगार था इसलिए सरकार ने टहनी रख दी, तो क्या गौसे आजम का जो मेहराब करते हैं, खुतबे रब्बानी की जो आप महफिल सजाते हैं, अशरफुल मशाइख का जो आप करते हैं, मखदूमे सदना का, तो क्या माजदा गुनाहगार समझते हैं आप? इसलिए ये सारे सवाब की महफिलें उर्स के नाम से, तीजे के नाम से, चालीस के नाम से मुनक्कद करते हैं, तो आपके दिल में आपके अंदर ये आपके ज़हन में ये जवाब होना चाहिए कि इसारे सवाब के दो नजरिए हैं। एक इसारे सवाब ज़रूरतन होता है और एक इसारे सवाब तोहफ़तन होता है। माँ अपने बेटे के लिए ज़रूरतन इसारे सवाब करती है, पीर अपने मुरीद के लिए दुआ ज़रूरतन करता है, लेकिन मुरीद अपने पीर के लिए तो वतन करता है, वो तोहफा पेश करता है, और आलमे रूहानी करता यही तोहफा है कि मैं कुरान पढ़ूं और इसका सवाब उनकी बारगाह में पेश करूं। और ये औलिया अल्लाह अल्लाह की अता से अब्दे माजून होते हैं। अब्दे माजून का क्या मतलब? यानी अल्लाह ताला के इज्जत से ये साहिब तसर्रुफ हो जाते हैं कि जो जिंदगी में एक फैज का भाई होते हैं और पर्दा फरमाने के बाद भी फैज का भाई होते हैं। इसी फैज को आगे करने के लिए मैं आखिरी कलिमा दें। हजरत मखदूम सिद्दीक सुजानी सरमाई रहने अल्लाह ताला ने पांच साल हुकूमत करने के बाद हजरत इस्लाम ने आपको खुशखबरी दी और आप तख्त से उठे और हुकूमत को तर्क करने का इरादा कर लिया। ये तख्त आपसे पूछ रहा हूं, जवाब दीजिएगा, ये तख्त किसकी मोहब्बत में छोड़ा? शर्म आ रही है अल्लाह का नाम लेते हुए आपको। ये तख्त किसकी मोहब्बत में छोड़ा? अल्लाह की मोहब्बत में छोड़ा। तो मक्के मदीने जाना चाहिए था ना,
मक्के जाना चाहिए था, मदीने जाना चाहिए था, वहां अल्लाह मिल जाएगा वो अल्लाह का घर है। क्या मतलब? उन्होंने अपने अमल से ये बता दिया कि अल्लाह मिलता है, अल्लाह से मिलना है तो औलिया अल्लाह की खिदमत में जाना पड़ेगा, इसलिए वो पीरों मुर्शिद की खिदमत में निकल गए और तख्त को छोड़ दिया, और ऐसा छोड़ा कि जब तक तख्त पर थे तो सरोवर हुकूमत थी, और जब तक छोड़ दिया अल्लाह वालों की खिदमत में आ गए तो कयामत तक के लिए दिलों में हुकूमत कायम हो गई। सिरना का तख्त छोड़कर गौसुल फराह पे यूं तरके सल्तनत ने उन्हें सुल्तान बना दिया। वा आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम।